नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं डीडी फ्री डिश के साउंड प्रॉब्लम के बारे में, क्योंकि आज हमारे पास कोई देख गया है और प्रॉब्लम बता रहा था कि साउंड की प्रॉब्लम है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं इसकी तार लगा के क्या प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे साथ नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मैं इसकी तार लगा देता हूँ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं वाकई में इसकी देखो आज भी मैंने फुल कर दिया है, लेकिन जो प्रॉब्लम है वो साउंड की है। तो चलिए मैं इसको तो दोस्तों चलिए इसमें साउंड खोलूँ, क्योंकि मैंने आवाज़ फुल बजा के देख ली है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले इसको खोल लेते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं इसको खोल लेता हूँ। तो दोस्तों, आप ये साउंड का जो कार्ड है वो देख सकते हो, बहुत पुराने मॉडल का कार्ड है फ्रेंड्स। तो इसमें जो यहाँ पर आपने इस पे जंपर मारना है दोस्तों। चलिए मैं पहले मार देता हूँ, फिर आपको दिखा दूंगा कहाँ मैंने मारा है। तो उसके लिए दोस्तों अपने अगर आप पे जंपे मार तो ठीक है, नहीं तो फिर फ्रेंड्स कोई ब्रिक से तार लेके वो मार देना है। तो फ्रेंड्स, साउंड के ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई है। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें कार्ड लगा लगा मार दूंगा जंपर। एक मिनट इसकी सुन लगा ला। तो दोस्तों, आपने यहाँ से एक डाइवर्ट रिमूव करना है, जो मैंने कर दिया है। तो चलिए मैं बाद में दिखा देता हूँ। वहाँ यहाँ पर एक डाइवर्ट लगा था दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक डाइवर्ट लगा था, जो मैंने भी यहाँ से रिमूव किया है। तो चलिए मैं को जंपर मार लेता हूँ पहले, फिर दिखा दूँगा आपको। अभी कर ले फोकस में, फोकस। बात जो कराता है बंदा ना करवा रखा में। तो दोस्तों, मैंने जंपर में बता देता हूँ आपको मैंने कहाँ से कहाँ लग का मारा है। तो थोड़ा सा आप करके दिखा देता हूँ आपको, ताकि अच्छे से नज़र आ जाए। तो दोस्तों, मैंने इसको जो है जूम किया। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से लेके यहाँ पर जो साउंड ऑडियो का होता है फ्रेंड्स, और जो तीसरा जंपर है वो यहाँ पर एक डाइवर्ट गायब किया और उसके ऑप्शन पे लगा दिया। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जंपर लगा। तो चलिए दोस्तों, मैं चेक कर लेता हूँ उसको। तो दोस्तों, अभी साउंड जो है हमारी अभी तक अभी नहीं आई। तो चलिए मैं एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ उसको। அப்படி பார்த்தீங்கன்னா அடுத்தது பார்க்கும்போது வந்து அதாவது तो दोस्तों फिर से चेक कर लेते हैं एक बार।
तो दोस्तों यहाँ पर हमारी साउंड आ चुकी है, आप देख सकते हैं। खाद्य बिना एवं जल। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो चलिए मैं आपको जंपर बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने जंपर कहाँ से कहाँ तक का लगाया है और इसके तार हटा देता हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए दोस्तों मैं आपको जो जंपर बता देता हूँ जूम करके। तो दोस्तों पहला जंपर जो था मैंने यहाँ पर लगाया, जो ऑडियो का होता है यहाँ पर ऊपर, और जो यहाँ से जंपर सीधा मैंने दिया, यहाँ पर 2 डाइवर्ट लगे थे छोटे छोटे, एक डाइवर्ट को रिमूव किया यहाँ से। और रिमूव करने के बाद दोस्तों जो इसका प्लस का पॉइंट है वो अपने आप जंपर लगाना है। तो थैंक्स फॉर दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।